वेलकम टू डे 16। मैं हूं दीपिका एंड द गुड न्यूज़ इज़ मेरी शॉर्ट वीडियो पे कुछ दिन पहले ही 100K व्यूज़ पूरे हुए हैं ये हैंडमेड मफलर की। तो उसके लिए मुझे कमेंट्स एंड डीएम्स आ रहे थे कि बनाइए या ट्यूटोरियल चाहिए। तो मैंने सच में आज फाइनली स्टार्ट कर दिया है, तो कुछ दिन में ये भी आ जाएगा। और दूसरा, मुझे आज पैक करना था ये ऑर्डर, मैंने कुछ दिन पहले ये रेडी किया था, मेरी प्रीवियस वीडियोज़ में होगा। तो बस इसको आज थोड़ा सजा वजा के पैक कर दिया है। डिटेल्स में बाकी दिखा नहीं सकती थी, सो वो भी कल हो जाएगा, इसको पार्सल करेंगे, बाय बाय कर देंगे। वेट टू जलंधर, बाय बाय। सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब फॉर मोर एंड स्टे ट्यून्ड। बाय बाय, गुड नाइट।